अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इलेक्ट्रिक ऑलराउंडर में आपको खुशामदीद कहते हैं। ये हमारे पास बेबी ग्राइंडर है ये। और इसकी पिछली वीडियो में हमने आपको दिखाया था कि इसकी जो बेबी ग्राइंडर का जो बैरिंग था ये अंदर टूट गया था, तो हमने ये कैसे आपको निकाल के दिखाया था। ये गर्म करके हमने इसको वाइस में पकड़ कर बाहर निकाला था। अब इसकी हमने फिटिंग करनी है, इसमें भी हमने बैरिंग लगाना है। तो बैरिंग है हमारे पास जनाब 629 का, तो 629 नंबर का ये बैरिंग डालेगा इसमें। तो अभी इंशाल्लाह हम आपको कंप्लीट वीडियो करके दिखाएंगे। ये इसका कप है ये वाला। अभी ऐसा करने का हमने इसके कप में बैरिंग को रख के ठोक देना है। फिर अगला स्टेप आपको बताएंगे। ये देखें हमारे पास ये वाइस है, यहाँ पे वाइस पे रख के हमने इसको नीचे ठोक देना है। ये हमारा बैरिंग था यहाँ पे, ये भी हमने लगा दिया। अभी हम इसको आर्मेचर में डालेंगे। इसको ऊपर कप लगाना है, यहाँ पे इसको पकड़ के हमने इसे टाइट कर देना है। इसको भी ठोक देना है यहाँ पे। ये हमारा कप बैरिंग जो है यहाँ पे तकरीबन बैठ चुका है। ये आप देख सकते हैं। ये हमने इसको बिठा दिया अपनी जगह पे, बैरिंग लग चुका है। अभी हमने क्या करना है कि इसका आगे वाले कप में इसको यहाँ पे इसके साथ टच कर देना है। ये तकरीबन हमारा यहाँ पे काम कंप्लीट हो जाएगा। अभी ऐसा करना है कि आपने इसको यहाँ पे डालने से पहले आपने ये इसका ये देखिए ये लॉक इसका बुश बना हुआ है, ये आपने बुश लगा देना है। इसका बुश लगाने के बाद ऊपर ये 10 नंबर का नट लगेगा, नट आपने लगाना है। नट लगाने के बाद आपने नट को टाइट कर देना है अच्छे से, ये दोबारा खुले नहीं। ये इसका 10 नंबर का नट है, ये भी हम इसको टाइट कर देंगे। ये टाइट हो गया इसका नट। और इसके बाद आपने इसको स्लॉट इसके फील्डर के अंदर इसको बिठा देना है अपनी जगह पे। ये आप देखेंगे ये बैठ चुका है यहाँ पे। फिर उसके बाद आपने क्या करना है कि आपने इसका ये वाला कप भी लगा देना है। ये आप कप इसका टाइट करेंगे यहाँ पे। टाइट करने के बाद आपने इसको स्क्रू भी लगा देने हैं। इसको बिठाने के बाद आपने यहाँ पे इसके स्क्रू लगा देने हैं। ये हो गया यहाँ पे। ऊपर वाली जो आपने 2 स्क्रू लगा देने उसके ऊपर, जो 2 बाकी के बचे हैं वो भी 4 स्क्रू आपने इसके ऊपर टाइट कर देने। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके और नोटिफिकेशन कर दें ताकि हमारी आने वाली मज़ीद नई वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। फिर उसके बाद हमने क्या करना है कि इसको ये जो गिरारी है, ये वाला कप गिरारी वाला, इसको भी हमने ऊपर इसके ऊपर टाइट कर देना है। इसके साथ 2 स्क्रू लगे हुए थे, वो बाद में 2 हम इसकी अंदर चूड़ी टूटी हुई है, वो चूड़ी हम नहीं बनाएंगे, मूस के साथ और दोबारा डालेंगे इसके अंदर चूड़ी और पेस्ट दोबारा नए लगाएंगे, जो दूसरे दोनों हैं। लेकिन उससे पहले हमने इसको भी चेक करना है। चेक करने के लिए हम जो 2 स्क्रू है वो पेंडिंग छोड़ेंगे, उनको बाद में हम लगा देंगे। ये थोड़ा सा टाइट है। हो गया। इंशाल्लाह इसको हम चेक करेंगे। जिसके अंदर हम कार्बन लगा के इसको भी चेक करेंगे कि ये आया क्या इसकी
सफाई कर लें इसकी अच्छे से। अभी हम कार्बन डाल के इसको चेक करेंगे। कार्बन डालने के लिए आपने इसका जो थिम्बल है, थिम्बल के साथ जो लाक है उसको ऊपर उठा लेना। इसको आप ऊपर पकड़ कर कार्बन लगा दें नीचे। दूसरी साइड पे आप ऐसे ही करें, लाट को ऊपर करके नीचे बिठा दें। तो फिर हम अभी इसको चेक करेंगे। इसका बैक जो कप है उसको हम लगा देंगे, फिर इसकी इंशाल्लाह टेस्टिंग करेंगे। इसका बैक स्क्रू है वो भी लगा देंगे। वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह आप सबका हामी नासिर हो। तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।